ये यहाँ पे रख दे। हाथों में कांटे काटा आगे थोड़ा सा जाता है दोनों हाथों में पैर में समतल भी है पैर में भी है। कितने दिन से ये 5 साल। ठीक है ये छोड़ो बोलो सांस लो सांस लो ये छोड़ो ये भी करते हैं उसे यहाँ पे करना है जिला छोड़ो बोलो रिलैक्स हो जाओ जिला छोड़ दो जिला छोड़ो बॉडी को पूरा इस तरफ बैठो जाओ इस तरफ बैठो पैर को ढीला छोड़ो पैर को ढीला छोड़ दो इस तरफ आ जाओ इस तरफ नहीं करो आप मेरी साइड और ऐसे बैठ जाओ पहले नहीं टेढ़े हो जाओ उस तरफ पैर सीधा करो इधर टेढ़े हो जाओ थोड़ा सा पीछे हो जाओ ये ऊपर वाला पैर मोड़ लो नीचे वाला सीधा करो नीचे वाला पैर सीधा कर लो ये दर्द आता है हल्का और पाइप में दिक्कत है ढीला छोड़ो बॉडी को बिल्कुल ढीला छोड़ दो उस साइड ऐसे ही घूम जाओ आगे आ जाओ थोड़ा से पीछे हो लो बस नीचे वाला पैर सीधा करो नीचे वाला पैर सीधा करो बॉडी को ढीला छोड़ो बॉडी को बिल्कुल ढीला छोड़ो बैठो देखो हाथ ऊपर करके बैठ के आराम से
दोनों देखो, गर्दन घुमाओ इधर। कैसा लगे? ठीक है, पहले से तो। ठीक है, हाँ। अच्छा लग रहा है आपको? हाँ। कितना परसेंट ठीक है जी? तो 80-90% ठीक है। बैठे रहो, लेकिन मुंह खुल के बैठो, थोड़ा सा इधर बैठो, नहीं थोड़ा सा इधर मुंह करो, इधर होकर बैठो। हाँ तो ढीला छोड़ दो, करना ऊपर हाथ। ठीक है, ठीक है, अब तो दर्द नहीं है। ढीला छोड़ो, थोड़ा चल के देखो, कैसा लगा जी आपको? ठीक है, बहुत आराम है पहले से तो। ठीक है, ओके।